किसान और बंदर ने मिलकर रेगिस्तान में अपना नया घर बनाने का फैसला लिया। कड़ी मेहनत के बाद उनका प्यारा घर बनके तैयार था। अब वे आराम कर रहे थे। अचानक मौसम बदला, आसमान में काले तूफानी बादल छा गए। देखते ही देखते तेज बाढ़ आ गई। पानी का बहाव बहुत तेज था। बाढ़ ने उनके घर को बहा दिया। फिर बंदर फुट फुट कर रोने लगा। सब कुछ खो गया, पर किसान जनता था। मेहनत से वे एक और नया